Hello students and welcome to the Virtual Learning Network. This is session 17 for Nutrition for the Community and here we will discuss Major Deficiency Diseases Part 1, Protein Energy Malnutrition and Xerophthalmia. The topics to be covered are Protein Energy Malnutrition, Nature, Clinical Features, Causes, Treatment and Prevention. And xerophthalmia, nature, clinical features, causes, treatment and prevention. Now first is protein energy malnutrition. Protein energy malnutrition, that is PEM, is widely prevalent among young children, that is 0 to 6 years, but is also observed as starvation in adolescents and adults, mostly lactating women, especially during periods of famine or other emergencies. PEM has serious consequences for the health of individuals, particularly children, and can even result in death. So PEM, जो नाम से भी चल रहा है, protein की deficiency की वजह से होता है और ज़्यादातर छोटे बच्चों में होता है 0 से 6 साल तक के. लेकिन ज़्यादातर adolescent और adults में भी observe किया जाता है starvation की वजह से या फिर lactating women में. और ज़्यादातर ये होता है जब सूखा पड़ने या फिर emergencies वाले केस में. और particularly children में भी होता है ये, और health से concerned होता है और इसके serious consequences भी होते हैं, even death भी हो सकती है. PEM can be defined as a range of pathological conditions arising from a deficiency of protein and energy and is commonly associated with infections. Now, clinical features of PEM. PEM is a condition characterized chiefly by following two forms, marasmus and kwashiorkor. Marasmus is a condition characterized by very low body weight for age, loss of subcutaneous fat, gross muscle wasting. It is observed more frequently in infants and very young children. So marasmus जो होती है वो एक condition होती है जो low body weight से characterized होती है, subcutaneous fat कम हो जाता है body में और gross muscle wasting होती है. और kwashiorkor जो होती है वो एक condition होती है जिसके अंदर edema हो जाता है, यानी कि excessive accumulation हो जाती है intracellular spaces की tissues के बीच में, बहुत body weight बहुत कम हो जाता है. और जो सिंड्रोम है ये ज़्यादातर होता है 1 से 3 साल तक के बच्चों में. इसके मेन सिम्टम्स हैं मसल वेस्टिंग, फेलियर टू थ्राइव एंड ग्रोथ फेलियर. मसल वेस्टिंग, द कैरेक्टरिस्टिक साइन ऑफ मेरिस्वस इज द एक्सटेंसिव वेस्टिंग ऑफ मसल विद लिटिल और नो फैट अंडर द स्किन. मतलब फैट की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है और यहाँ पे हम वेस्टिंग का वेस्टिंग यूज करते हैं, यानी कि बॉडी जो है वो थिन हो जाती है. द रिब्स बिकम वेरी प्रोमिनेंट बिकॉज ऑफ द एब्सेंस ऑफ फैट. द स्किन विल डेवलप अ नंबर ऑफ फोल्ड्स पर्टिकुलरली ऑन द बुटॉक्स. सो स्किन जो है बहुत लूज हो जाती है, फैट हो जाती है, जिसकी वजह से फोल्ड आ जाते हैं स्किन में. और जो जिस चाइल्ड में मैरिस्मस होता है उसको हम ज्यादातर स्किन और बोन्स के केस में डिस्क्राइब करते हैं. देन फेलियर टू थ्राइव. There is a failure to thrive and the child suffering from marasmus usually is irritable and fretful. So, जिन भी बच्चों में marasmus की problem होती है तो वो बहुत ज़्यादा irritation आ जाती है उनके अंदर और irritability बढ़ जाती है. In fact, the child is often so weak that the cry of the child cannot be even heard. Child इतना ज़्यादा weak हो जाता है कि even उसका रोना, उसकी crying भी सुनाई नहीं पड़ती. Then growth failure. Failure to grow is another important feature of the disease. The children often weigh about 50% or less of normal children for their age. For example, a healthy, normal 1-year-old child weighs about 10 kgs, whereas a marasmic child would weigh only about 5 to 6 kg. So, यहाँ पे growth बहुत कम हो जाती है इस disease की वजह से. जो children normally 50% वेट लूज कर जाते हैं इसमें. एंड एग्जाम्पल, जैसे कि अगर एक हेल्दी चाइल्ड होगा 1 साल का, उसका नॉर्मल वेट होता है 10 किलो, लेकिन इसमें 50% वेट लॉस हो जाता है, वो 5 से 6 किलो के रह जाते हैं. नेक्स्ट इज क्वाशियोरकर.
क्वाशियोर्कर अभी जैसे हमने पढ़ा इसमें होता है इडीमा, इसकी मेन प्रॉब्लम होती है एक्सेसिव एक्यूमुलेशन ऑफ फ्लूइड इन द इंटरसेलुलर स्पेसेस ऑफ टिश्यूज। फ्लूइड बहुत ज़्यादा आ जाता है स्पेसेस के बीच में, मतलब जो टिश्यूज के बीच में गैप्स होते हैं इंटरसेलुलर स्पेसेस जो होते हैं वहाँ पे एक्सेसिव एक्यूमुलेट हो जाता है फ्लूइड और बॉडी वेट भी बहुत कम हो जाता है। द सिंड्रोम इज मोस्टली फ्रीक्वेंटली ऑब्जर्वड इन चिल्ड्रन एज्ड 1 to 3 and is precipitated by an infection or more commonly by a series of infections। और ये जो सिंड्रोम है बेसिकली 1 से 3 साल के बच्चों में होता है और बहुत सारे एक के बाद एक इन्फेक्शंस बढ़ते जाते हैं। मेन इसके सिम्टम्स हैं इडीमा, फेलियर ऑफ ग्रोथ, इरिटेबिलिटी, स्किन चेंजेस, हेयर चेंजेस, मून फेस, एसोसिएटेड डेफिशिएंसीज एंड एसोसिएटेड डिजीजेस। नाउ फर्स्ट इज इडीमा। इडीमा इज द excessive accumulation of fluid in the intercellular spaces of the tissues. Edema is usually observed on the lower limbs, but it may also be distributed all over the body, including the face. So basically, edema जो है वो lower limbs में ज़्यादा रहता है, लेकिन पूरी body में भी distribute हो सकता है और face पे भी. Kwashiorkor जो होता है, it should not be diagnosed without the presence of edema. क्वाशियोर्कर को हम कभी भी इडीमा की प्रेजेंस के बिना डायग्नोस नहीं कर सकते हैं। सो ये उसका मेन क्लिनिकल फीचर होता है। देन फेलियर ऑफ ग्रोथ, जो ग्रोथ फेलियर है वो एक अर्ली साइन होता है और इसमें क्या होता है कि बॉडी वेट बहुत कम हो जाता है। चिल्ड्रन जो होते हैं क्वाशियोर्कर के, उनका वेट अबाउट 60% लूज हो जाते हैं उनके नॉर्मल वेट के हिसाब से। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक 3 साल का बच्चा है जिसका हेल्दी वेट 13 या 13.5 किलो का होना चाहिए, लेकिन जिसमें क्वाशियोर्कर होगा उतने ही ईयर्स का, यानी कि 3 साल का बच्चा, उसका वेट 60% रिड्यूस होके 8 किलो रह जाता है सिर्फ। देन इरिटेबिलिटी, द चाइल्ड सफरिंग फ्रॉम क्वाशियोर्कर इज जनरली इरिटेबल एंड हैज़ नो इंटरेस्ट इन हिज और हर सराउंडिंग्स। सो बहुत इरिटेटिंग हो जाता है चाइल्ड, इरिटेबल हो जाता है और उसको अपनी सराउंडिंग से कोई मतलब नहीं रहता। देन स्किन चेंजेस, इन एडिशन टू द अबव मैनिफेस्टेशंस देयर मे बी कैरेक्टरिस्टिक स्किन चेंजेस। द स्किन बिकम्स थिक एंड अपीयर्स एज दो इट हैज़ बीन वॉर्निश्ड। द स्किन ऑफ द चाइल्ड मे पील ऑफ ईजिली, लीविंग बिहाइंड क्रैक्स और सोर्स। सो स्किन में भी बहुत सारे चेंजेस आते हैं, स्किन जो है वो थिक हो जाती है और वॉर्निश की तरह अपीयर करती है, पील ऑफ भी होने लगती है धीरे धीरे, जिसकी वजह से क्रैक्स और सोर्स आ जाते हैं बॉडी पे। देन हेयर चेंजेस, हेयर जो है वो बहुत कम हो जाते हैं, ईजिली उनको खींचा जा सकता है और लूज हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, हेयर अपना ब्लैक कलर भी लूज कर देते हैं और रेडिश ब्राउन अपीयर होने लगते हैं। देन मून फेस, मून फेस जो फेस होता है चाइल्ड का, जब उसमें क्वाशियोर्कर वाली प्रॉब्लम आ जाती है तो वो पफी हो जाता है नेचर में और चीक्स जो है वो सैगिंग टाइप के हो जाते हैं और ये साइन नॉर्मली इसको हम मून फेस कहते हैं। देन एसोसिएटेड डेफिशिएंसीज, द चिल्ड्रन मे हैव साइंस ऑफ अदर डेफिशियंसीज लाइक दोज ऑफ विटामिन ए एंड बी कॉम्प्लेक्स डेफिशियंसीज। सो विटामिन ए और बी कॉम्प्लेक्स की डेफिशियंसीज भी आ जाती है। देन एसोसिएटेड डिजीजेज, द चाइल्ड इज ऑफन ब्रॉट टू द हॉस्पिटल विद वाटरी डायरिया, फ्रिक्वेंट लूज मोशंस और सिवियर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन दैट इज कफ। द चिल्ड्रन ऑफन विल बी रिकवरिंग फ्रॉम मीजल्स, अ चाइल्डहुड डिजीज विच इज कैरेक्टराइज बाई स्किन रैश एंड फीवर। नेक्स्ट इज मैरिस्मिक क्वाशियोर्कर। नाउ इन इंडिया पर्टिकुलरली अमंग पुअरर फैमिलीज वी ऑल्सो कम अक्रॉस पेशेंट्स हु प्रेजेंट अ मिक्सचर ऑफ बोथ मैरिस्मस एंड क्वाशियोर्कर। नाउ अब इंडिया में कुछ ऐसे भी फैमिलीज हैं, बहुत ज़्यादा गरीब फैमिलीज जो है, जहाँ पे एक कॉम्बिनेशन मिलता है हमें, मिक्सचर मिलता है पेशेंट्स का, जिसमें क्वाशियोर्कर भी होता है और मैरिस्मस भी होता है और इसको हम कहते हैं मैरिस्मिक क्वाशियोर्कर। देर आर ऑल्सो चिल्ड्रन हु शो सम ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक साइंस ऑफ बोथ मैरिस्मस एंड क्वाशियोर्कर। सच चिल्ड्रन आर सेट टू सफर फ्रॉम मैरिस्मिक क्वाशियोर्कर। इन इंडिया पर्टिकुलरली अमंग पुअर फैमिलीज वी कम अक्रॉस पेशेंट्स हु प्रेजेंट अ मिक्सचर ऑफ बोथ। The children are not only extremely wasted like in marasmus but also have signs of kwashiorkor, that is have swelling of feet, that is edema. Then
Next is subclinical kwashiorkor. Now, then there are children whose heights and weights are considerably below that of healthy children of the same age. अब कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनका height और weight हमेशा ही उनके एज के जो नॉर्मल हेल्दी चिल्ड्रन होते हैं उनसे कम होता है, और ये चिल्ड्रन जो होते हैं इनमें कोई भी टिपिकल क्लिनिकल साइंस भी नहीं नज़र आते क्वाशियोर्कर के या फिर मेरिस्मस के. इसमें ये जो चिल्ड्रन होते हैं इनको एक पर्टिकुलर स्पेशल कैटेगरी में रखा जाता है सब क्लिनिकल फॉर्म्स ऑफ PEM की, विच फॉर्म्स अ लार्ज प्रपोर्शन ऑफ द डिजीज इन द कम्युनिटी. These children may not show any typical clinical signs of either kwashiorkor or marasmus, and as such they are placed in category of subclinical forms of PEM, which forms a large population of the disease in the community. Now the causes of PEM. A PEM ke kuch causes hain, jaise ki poverty, maternal malnutrition, infections and poor hygiene, ignorance, wrong child feeding practices. Now first is poverty. PEM occurs in poor Indian communities. It is commonly seen in families of landless agricultural laborers and tribal communities without any regular earnings among others. So poverty भी एक important cause है PEM का. जो malnutrition, protein related malnutrition जो problems होती है वो ज़्यादातर गरीबी की वजह से होती हैं, जहाँ पे खाने के लिए proper diet नहीं होती. देन मेटर्नल मैलन्यूट्रिशन. मेटर्नल मैलन्यूट्रिशन जो होती है लो बर्थ वेट की वजह से होती है ऑफ स्प्रिंग के. अ पुअर इंडियन इन्फेंट स्टार्ट्स लाइफ विद अ हैंडीकैप. द वेट ऑफ बर्थ ऑफ सच एन इंडियन चाइल्ड इज लोअर दैन द नॉर्मल चिल्ड्रन. यू आर अवेयर दैट अ नॉर्मल इन्फेंट इज अबाउट 3 kg एट बर्थ. सो मेटर्नल मैलन्यूट्रिशन की वजह से भी PEM की प्रॉब्लम आती है. देन इन्फेक्शंस एंड पुअर हाइजीन. अब जनरली क्वाशियोर्कर जो होते हैं वो डायरिया के अटैक्स भी उसमें आते हैं और फिर मीजल्स भी आ जाता है, तो इसकी वजह से भी PEM होता है. इन्फेक्शंस होते हैं और पुअर हाइजीन प्रॉब्लम्स जो होती हैं वो भी एक कॉज होता है, जिसकी वजह से फिर डायरिया होता है और मीजल्स होते हैं. देन इग्नोरेंस. नाउ बोथ दी फॉर्म्स ऑफ PEM अकर एज अ रिजल्ट ऑफ इग्नोरेंस ऑफ द मदर इन एडिशन टू पॉवर्टी. पॉवर्टी तो एक प्रॉब्लम है ही, अगर मदर भी लापरवाही बरते बच्चे के साथ तो उस वजह से भी PEM आता है अलग अलग फॉर्म्स में. सो मदर ड्यू टू इग्नोरेंस डिलेज द इंट्रोडक्शन ऑफ सप्लीमेंट्री फूड इवन अप टू द एज ऑफ 1 year. देन इग्नोरेंस. उसके बाद था फिर रॉन्ग चाइल्ड फीडिंग प्रैक्टिसेस. अब एक चाइल्ड को यूजुअली प्रॉपर डाइट की जरूरत पड़ती है जैसे एडल्ट्स को जरूरत पड़ती है. द टिपिकल इंडियन डाइट इज बेस्ड ऑन सीरियल्स एंड इज क्वाइट बल्की फॉर अ स्मॉल चाइल्ड. दिस वुड मीन दैट द चाइल्ड कैन कंज्यूम ओनली स्मॉलर अमाउंट्स ऑफ द फूड एट वन टाइम. अब एक चाइल्ड अगर हम देखें और एक एडल्ट देखें तो एडल्ट की डाइट ऑब्वियसली ज़्यादा होती है चाइल्ड से. सो एक चाइल्ड को स्मॉल अमाउंट में खाना चाहिए लेकिन रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम में चाहिए होता है. सो अगर फीडिंग प्रैक्टिसेस गलत हैं चाइल्ड के साथ सो उसकी वजह से भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं. नेक्स्ट इज द ट्रीटमेंट फॉर PEM. नाउ द मेन प्रिंसिपल इन द ट्रीटमेंट ऑफ द सीवियर फॉर्म्स ऑफ PEM इज टू प्रोवाइड एडिक्वेट एनर्जी एंड प्रोटीन थ्रू डायट्री मीन्स. सो मेन प्रिंसिपल यहाँ पे ट्रीटमेंट का होगा कि अगर हम एडिक्वेट एनर्जी और प्रोटीन्स प्रोवाइड करें एक बच्चे को. दिस कैन बी प्रोवाइडेड थ्रू द फूड स्टफ्स यूजुअली कंज्यूम्ड बाय द कम्युनिटी एट देयर होम्स लाइक सीरियल्स पल्सेस नट्स एंड शुगर जैगरी. सो एक चाइल्ड को प्रॉपर प्रोटीन्स देना जरूरी है, एनर्जी बिल्डिंग एनर्जी गिविंग फूड्स देना जरूरी है, तभी मेरिस्मस और क्वाशियोर्कर जैसी बीमारियों को हम रिड्यूस कर सकते हैं. Then the prevention of PEM. Prevention of PEM should start with the mother of the child. सबसे पहले मदर को प्रॉपर फीडिंग की जरूरत पड़ती है तभी हम चाइल्ड में वो कम कर सकते हैं PEM. Then mother's milk is the best food for an infant. Children should be fed 5 to 6 times a day. Infections like diarrhea and respiratory infections increase the risk of PEM. Protection of children against diseases like tuberculosis or measles, whooping cough by immunization is another important aspect in the prevention of PEM. So, children को
दिन में 5 से 6 टाइम फीड करना चाहिए। इन्फेक्शंस जो है जैसे कि डायरिया और रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस, इसकी वजह से भी पीईएम इंक्रीज होता है, तो ये इन्फेक्शंस ना हो इसका ध्यान रखना चाहिए। और साथ में चिल्ड्रन को डिजीजेस के अगेंस्ट प्रोटेक्ट करना जरूरी है, डिजीजेस जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस एंड मीजल्स या फिर कफ, और इसके लिए प्रॉपर इम्यूनाइजेशन की जरूरत है। नेक्स्ट डिजीज इज द ज़ेरोफ्थैल्मिया। Now, xerophthalmia refers to the eye manifestations, signs arising due to vitamin A deficiency. So, vitamin A deficiency की वजह से xerophthalmia होता है, और इसमें main problem eyes के साथ होती है. Blindness resulting as a result of xerophthalmia is an important public health problem in India. So, basically, xerophthalmia की वजह से blindness आती है. Then, although vitamin A deficiency may become apparent at all ages, the preschool child in the 3rd or 4th year of life is the most frequent victim of this debilitating disorder. Next are the symptoms. Now, the clinical features of xerophthalmia: night blindness, conjunctival xerosis, white dot spots, corneal xerosis, keratomalacia. Now, first is night blindness. वन ऑफ द अर्लीस्ट मैनिफेस्टेशंस, जो सबसे पहले जो सिम्टम्स नजर आते हैं xerophthalmia के, वो है नाइट ब्लाइंडनेस। इंडिविजुअल्स जो है उनको रात को ठीक से नजर नहीं आता, या फिर डिम लाइट में भी वो प्रॉपरली देख नहीं सकते हैं, या डस्क के आसपास भी, यानी कि शाम को उन्हें दिखना बंद हो जाता है। और चाइल्ड जो रात में नहीं देख पाते हैं या डिम लाइट में उन्हें देखने में परेशानी होती है, तो वो एक अर्ली सिम्टम है xerophthalmia का। देन कंजंक्टिवाइटल xerosis. Xerosis is Greek, means dryness. So conjunctival xerosis therefore means dryness of the conjunctiva. So जब conjunctiva जो होता है, यानी कि cornea के पास जो होता है thin transparent membrane होता है, जो कि cornea को cover करता है और eyelid की lining बनाता है, eyelid की inside जो line होती है, सो वो जब ड्राई होने लगती है, तो उसकी वजह से ये भी एक सिम्टम होता है xerophthalmia का। इन द नॉर्मलाइज द मेम्ब्रेन कवरिंग द वाइट पोर्शन ऑफ आई इज ब्राइट वाइट एंड मॉइस्ट। सो आईज को भी मॉइस्चर की जरूरत होती है, और जब ये मॉइस्चर चले जाने लगता है, तो वो xerophthalmia का एक साइन होता है, जिसकी वजह से वो डिसकलर्ड हो जाता है, मडी कलर का हो जाता है, ड्राई हो जाता है और ब्राइटनेस खत्म हो जाती है। देन वाइट डॉट स्पॉट्स। नाउ इन एडिशन टू xerosis, ड्राई फोमी ट्राइंगुलर स्पॉट्स में अपियर ऑन द कंजंक्टिवा। अब ड्राइनेस के साथ साथ कुछ स्पॉट्स भी आ जाते हैं कंजंक्टिवा पे, इन्हें कहते हैं बाइटॉट स्पॉट्स। यूजुअली दीज आर मोर कॉमन ऑन द टेम्पोरल साइड ऑफ द आई रैदर देन द नेजल साइड। नेक्स्ट इज कॉर्नियल xerosis। एज इन द केस ऑफ द कंजंक्टिवा, द नॉर्मल कॉर्निया, the interior transparent portion of the outermost layer of the eye is moist and shining. When vitamin A deficiency becomes severe, the cornea becomes dry and dull and appears like ground glass. So, जैसे conjunctiva के केस में होता है, जो normal cornea होता है, जो interior और transparent portion होता है outermost layer का, वो moist होता है और shining होता है। जब विटामिन ए की डेफिशिएंसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो कॉर्निया भी ड्राई हो जाता है, डल हो जाता है और एक ग्राउंड ग्लास की तरह अपीयर करना शुरू कर देता है, और इस कंडीशन को हम कहते हैं कॉर्नियल xerosis, विच मीन्स ड्राइनेस ऑफ द कॉर्निया। नेक्स्ट इज केराटोमलेशिया। द मोस्ट डेंजरस फॉर्म ऑफ xerophthalmia इज द केराटोमलेशिया। ये बहुत सिवियर फॉर्म होती है xerophthalmia की, और इस कंडीशन में जो कॉर्निया है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, ड्रॉ हो जाता है और ईजिली इन्फेक्शन गेन कर लेता है, इन्फेक्शन हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, इसकी वजह से आईज डिस्ट्रॉय भी हो सकती हैं। इन अदर वर्ड्स, द आईज गेट कम्प्लीटली मेल्टेड एंड डिस्ट्रॉयड। दिस कंडीशन इनएविटेबली लीड्स टू इरिवर्सिबल ब्लाइंडनेस, और इस कंडीशन की वजह से इरिवर्सिबल ब्लाइंडनेस होती है, यानी कि ब्लाइंडनेस कभी भी ठीक नहीं हो सकती। नाउ द कॉजेज ऑफ xerophthalmia, बेसिक जो कॉजेज, मेन कॉजेज जो होते हैं xerophthalmia के, वो है डायट्री इनएडिक्वेसी ऑफ विटामिन ए, मेटर्नल मैलन्यूट्रिशन, इन्फेक्शन एंड इन्फेस्टेशन। सो जो प्राइमरी कॉज होता है xerophthalmia का, वो है विटामिन ए की कमी से।
विलेजेस और अर्बन स्लम्स में जहाँ पे इनकम लो इनकम ग्रुप्स ज़्यादा हैं, वहाँ विटामिन ए की कमी से या फिर जहाँ पे वो प्रॉपर रिकमेंडेड डाइटरी इंटेक्स नहीं ले पाते हैं, वहाँ पे ये प्रॉब्लम ज़्यादा फ्रिक्वेंट होती है। देन मेटर्नल मेल न्यूट्रिशन, जो इंडियन चिल्ड्रन है वो बहुत पुअर रूरल फैमिली से आते हैं जहाँ पे मेटर्नल मेल न्यूट्रिशन की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। जब बेबी वूम में होता है तो मदर को पूरा पोषण नहीं मिल पाता है और जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। देन इन्फेक्शंस एंड इन्फेस्टेशंस, नाउ डायरिया और रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस जो होते हैं या वर्म इन्फेस्टेशंस जो होते हैं जैसे कि राउंड वर्म डिजीज, ये बहुत कॉमन होते हैं चिल्ड्रन में और ये इसकी वजह से भी जो विटामिन ए की एब्जॉर्प्शन है वो कम हो जाती है बॉडी में, जिसकी वजह से ये डेफिशिएंसी होती है। ऐसे ही मीजल्स भी एक इन्फेक्शन है और एक इम्पॉर्टेंट कॉज है ज़ेरोफ्थैल्मिया का। नाउ द ट्रीटमेंट फॉर विटामिन ए डेफिशिएंसी, अब ट्रीटमेंट के पर्पस के लिए सबसे पहले ये डिस्टिंग्विश करना ज़रूरी है कि हम माइल्डर फॉर्म पे हैं या फिर बहुत आगे स्टेज पे पहुंच गए हैं ज़ेरोफ्थैल्मिया के, क्योंकि जो लास्ट स्टेज होती है केराटोमलेशिया, वहाँ पे इरिवर्सिबल ब्लाइंडनेस होती है, उस स्टेज पे जाके हम ब्लाइंडनेस को ठीक नहीं कर सकते। सो फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्टिंग्विश बिटवीन माइल्डर फॉर्म्स एंड सिवियर फॉर्म्स ऑफ विटामिन ए डेफिशिएंसी। अब जिन चिल्ड्रन में नाइट ब्लाइंडनेस होती है या कंजंक्टिवाइटल ज़ेरोसिस होती है और बाइटॉइड स्पॉट्स होते हैं, उनको हम ट्रीट कर सकते हैं विद द मासिव ओरल डोज बाय माउथ ऑफ 2 lakh IU of vitamin A. Consume vitamin A rich diet and periodic administration of vitamin A. Now, here are some questions for you. First is, list any 3 measures which you would like to adopt to prevent PEM in a village community. And second question is, what advice will you give to a mother of a preschool child in a village to prevent xerophthalmia? That's all for this session. Thank you and have a nice day.